أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں الحمدللہ آج 15ویں پارے کی مختصر تفسیر کرنے کے لیے ہم لوگ جمع ہوئے ہیں اس سٹیج کے ذریعے سے اور آج کا 15واں پارہ ہے سبحان الذی سبحان الذی اس کا اردو معنی ہے پاک ہے وہ ذات پاک ہے وہ ذات اس پارے کے اندر دو سورتیں موجود ہیں پہلی سورت سورۃ بنی اسرائیل ہے اور دوسری سورت سورۃ کہف ہے سورہ بنی اسرائیل کی 111 آیتیں اس پارے کے اندر موجود ہیں اور سورہ کہف جس میں 110 آیتیں مکمل موجود ہیں ان میں سے 70 پر 4 آیتیں آج کے پارہ نمبر 15 میں موجود ہیں اس طرح سے تقریباً 180 پر 5 آیات اس پورے پارے کے اندر پارہ نمبر 15 کے اندر الحمدللہ موجود ہیں جہاں تک مضامین کا سوال ہے مختصر ٹاپکس کا سوال ہے سب سے پہلے بنی اسرائیل اس سورت کی فضیلت کیا ہے پھر اس کے بعد اسراء کے بارے میں بتایا گیا ہے اسراء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو اسراء ہوا اور جو معراج ہوا اس کے تعلق سے پہلی آیت کریمہ کے اندر اس مضمون کو بیان کیا گیا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات میں چلایا مسجد حرام سے یعنی خانہ کعبہ سے بیت اللہ سے مسجد حرام سے الی المسجد الاقصی مسجد اقصی کی طرف الذی بارکنا حولہ وہ مسجد اقصی جس کے اطراف ہم نے برکت دے رکھی ہے لنریہ من آیاتنا تاکہ ہم اس کو اپنی نشانیاں دکھائے انہ هو السمیع البصیر بے شک اللہ تبارک و تعالی سننے والا ہے اللہ تبارک و تعالی دیکھنے والا ہے پہلا مضمون ہے پہلا مضمون ہے پہلی آیت کریمہ ہے جس میں اسراء اور معراج کا واقعہ بیان کیا گیا ہے پھر دوسرا مضمون ہے آیت نمبر 4 کے اندر مضمون یہ ہے نیکیوں اور برائیوں کا انجام کیا ہوتا ہے نیکیوں اور برائیوں کا انجام کیا ہوتا ہے اگر آپ نیکی کا کام کرو گے تو اس میں آپ کے لیے بھلائی ہے دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی بنے گی اگر آپ نیکیاں نہیں کرو گے اگر آپ تن آسانی شہوت پرستی میں لگ جاؤ گے اور جو من بولے گا وہ کرنے لگو گے تو پھر اس کا انجام کیا ہوگا اتنے اچھے انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مثال دے کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا وَقَضَيْنَا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا سبحان اللہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے بنی اسرائیل کی طرف لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ کہ تم زمین میں دو مرتبہ فساد کرو گے وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا پھر اس کے بعد خود اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے ہم نے کیا سزائیں دی بنی اسرائیل کو ان کے ان فساد اس فساد کی وجہ سے ہم نے انہیں کیا سزا دی ہے سبحان اللہ پھر اس کے بعد اللہ رب ذو الجلال یہ لفظ کہتا ہے ان احسنتم احسنتم لانفسکم صرف بنی اسرائیل کے لیے نہیں ہے صرف بنی اسرائیل کے لیے نہیں ہے اگر تم نیکی کی زندگی گزارو گے اگر تم نیکیاں کرو گے تو تمہارے لیے بہتر ہے احسنتم لانفسکم وان اسأتم فلها اور اگر تم نے گناہ کے کام کیے تو پھر اس کا انجام بھی تمہیں بھگتنا پڑے گا فاذا جاء وعد الاخرہ سبحان اللہ بڑے اچھے انداز میں ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک دستور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اس سے پہلے 90ویں پارے میں اللہ نے بیان کیا تھا آج دوبارہ بنی اسرائیل کے اندر اس قانون کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے آیت نمبر 7 کے اندر الحمدللہ بہت ساری آگے پیچھے کی آیتیں بھی اس کے اندر شامل ہیں سبحان اللہ پھر اس کے بعد معزز دوستوں اور بزرگوں
एक और मजमून बयान किया गया है आयत नंबर 11 के अंदर कि आदमी कभी कभी जल्दबाज होता है, इंसान जल्दबाज होता है। खुद कुरान मजीद कहता है वकानल इंसान वाजूला, वकानल इंसान वाजूला, इंसान बहुत जल्दबाज है। वयदुल इंसान बिशर दुआहु बिल खैर, कभी कोई परेशानी उसके ऊपर आती है तो दुआ कर बैठता है, सुभान अल्लाह, किसकी, अपने ऊपर बददुआ कर बैठता है। क्या बददुआ कर सकते हैं? मैं इस तरीके से कभी कभी आयतें सरसरी तौर पर पढ़ते हुए कहता हूं, आइंदा ये मजमून रिपीट होता है तो अहम मजामीन में या मुख्तसर तफसीर में छोड़कर आइंदा के लिए मैं रख लेता हूं, इंशाल्लाह उसका आप इंतजार करें। ये जो आयत करीमा है, आदमी जल्दबाज है, कोई परेशानी देखता है तो बददुआ कर लेता है, तो इसके बारे में इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ है, मुख्तसर तफसीर में मैं कुछ कहने की कोशिश करूंगा। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो चार अहबाब जिनका इम्तिहान अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के रोज़ लेगा, वो चार अहबाब जिनका इम्तिहान अल्लाह तबारक व तआला रोज़े क़यामत में लेगा, इस आयत की शरह में अहले इल्म उन चार अहबाब को जिक्र करते हैं। आयत नंबर 15, मन इहतदा फइन्नमा यहतदी लिनफ्सी, जो भी इंसान हिदायत पर आता है तो वह अपने लिए, सेम मजमून है। ومن ضل فإنما يضل عليها, और जो गुमराह होता है तो उसकी गुमराही उसी पर है। ولا تزر وازرة وزر أخرى, और कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा, कोई किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا, जब तक हम रसूल को नहीं भेजते हम आजाब नहीं देते हैं। अल्लाह अकबर। इस आयत की शरह में वो लोग जिन तक पैगाम नहीं पहुंचा है, वो लोग जिन तक हक की दावत नहीं पहुंची है, उनका क्या अंजाम होगा, इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस आयत की रोशनी में बयान किया गया। फिर माँ बाप के बारे में वो बहुत बड़ी आयत करीमा, आयत नंबर 23, 24 सुबहान अल्लाह, और आयत नंबर 25, ये पांच तीन आयतें, ये तीन आयतें, आयत नंबर 20 पर 3, आयत नंबर 20 पर 4 और आयत नंबर 20 पर 5 माँ बाप के बारे में बड़े अच्छे अंदाज, उनकी अहमियत, उनकी फजीलत और उनके साथ हुस्ने मुआमला करने का अंदाज, समझ रहे हैं आप, उनकी अहमियत, उनकी फजीलत और उनके साथ कैसे मामला करना चाहिए और उनके लिए क्या दुआ मांगनी चाहिए, ये तीन आयतों के अंदर अल्लाह ने बयान फरमाया। आयत नंबर 20 पर 6 में पहले से तस्किरा चला आ रहा है, ये कहा गया है इसराफ ना किया जाए। इसराफ करना कितना बड़ा जुर्म है, और सेम मजमून इंशाअल्लाह तबारक व तआला दोबारा रिपीट होगा 19वें पारे के अंदर सूरह फुरकान के अंदर, इस मजमून को हम वहां इंशाअल्लाह तआला रखते हैं। फिर इसके बाद मुअज़्ज़ज़ दोस्तों और बुजुर्गों, वसीला किसे कहते हैं, वसीले का माना क्या है। इससे पहले 6वें पारे में आया था तो उस वक्त मैंने आपसे वादा किया था कि 15वें पारे के अंदर इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं वसीले के ताल्लुक से आप भाइयों के सामने कहूंगा। आयत नंबर 50 पर 7 सूरह बनी इसराइल, आयत इस तरीके से है, उलाइकल्लज़ीन यदउन यब्तगून इला रब्बिहिमुल वसीला अय्युहुम अक़रब व यरजून रहमतहु व यखाफून अज़ाबहु इन अज़ाब रब्बिका काना महज़ूरा। यही वो लोग हैं, الذين يدعون يبتغون الى ربهم, जो दुआ मांगते हैं, يبتغون الى ربهم الوسيله, जो अपने रब की तरफ वसीला पकड़ते हैं, ايهم اقرب, कौन उसमें से ज्यादा करीब है, ويرجون رحمته, वो अल्लाह की रहमत की उम्मीद रखते हैं, ويخافون عذابه, और अल्लाह के अजाब से डरते हैं, ان عذاب ربك كان محذورا, बेशक तेरे परवरदिगार का अजाब इस काबिल है कि उससे एहतियात बरता जाए, उससे डरा जाए। मुअज़्ज़ज़ सामईन हजरत, इससे पहले की आयत मिलाएंगे तो यह तर्जमा समझ में आता है, इसमें वसीले का जिक्र है, किन की तारीफ में अल्लाह तबारक व तआला यह कह रहा है, अल्लाह से दुआ है मुख्तसर तफसीर में यह चीज इंशाअल्लाह आपके सामने कहूंगा। आयत नंबर 70 पर 1 सूरह बनी इसराइल के अंदर, इमाम कौन होते हैं, किसको इमाम मानना चाहिए, यौम नदउ कुल्ला उनासिम बि इमामिहिम, जिस दिन हम पुकारेंगे हर सारी कौमों को, सारी उम्मतों को, कुल्ला उनासिम, हर इंसान को, बि इमामिहिम, उसके इमाम के साथ पुकारेंगे, इमाम कौन होता है। 71 और 72 इन दो आयतों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इमाम का तस्किरा किया गया है। फिर उसी तरीके से 73 और 74 और 75, ये तीन आयतें, 70 पर 3 70 पर 4 और 70 पर 5, इन तीन आयतों के अंदर ये बताया गया है कि कुफार आए थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आए थे और सवाल उन्होंने किया, तीन सवाल उन्होंने किए, कहा कि अगर आप ये तीन सवालों का जवाब दे देंगे तो हम आप पर ईमान लेकर के आएंगे, उसका तस्किरा किया गया है। एक सवाल उन्होंने किया असहाबे कहफ के बारे में, और एक सवाल उन्होंने रूह के बारे में किया, और एक सवाल उन्होंने ज़ुल्क़रनैन के बारे में किया। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कल आ जाइए मैं तुम्हें जवाब देता हूं, कल आ जाइए मैं तुम्हें जवाब देता हूं। यह तस्किरा आपको सूरह कहफ के अंदर में मिलेगा। और 15 दिनों तक वही का नुजूल नहीं हुआ,
और 15 दिनों के बाद जब वही नाजिल हुई तो इन अल्फाज के साथ वही नाजिल हुई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वला तकूलन लिशैइन इन्नी फाइलुन दालिका गदा, किसी चीज के बारे में ये मत कही कि कहिए कि मैं कल करूंगा, बल्कि ऐसा कहिए इल्ला अन यशा अल्लाह, अल्लाह चाहा तो मैं कल करूंगा, अल्लाह चाहा तो इंशाअल्लाह की फजीलत बयान की गई। और ये बयान किया गया है इसके अंदर सुभान अल्लाह, वो 3 सवालात जो उन्होंने किए और उनका जवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दे दिया, और जब जवाब दे दिया तो फिर उनका क्या सलूक हुआ, वो फिर भी ईमान लेकर के नहीं आए। उसके बाद मुअज्जज दोस्तों और बुजुर्गों, रूह क्या है उसके बारे में एक सवाल है और उसका जवाब खुद अल्लाह तबारक व तआला ने दे दिया है कि रूह के बारे में कितना भी तुम इल्म हासिल करो, तुम्हें थोड़ा ही इल्म दिया गया है। वमा उती तुम मिनल इल्म इल्ला कलीला, वमा उती तुम मिनल इल्म इल्ला कलीला। और बार बार एक आयत जो मैं जिक्र करता रहा तुम्हारे सामने, जो तहदी की आयत है, चैलेंज की आयत है, सुभान अल्लाह, आज के इस पारे के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह उस आयत करीमा को रिपीट किया गया है, बड़े अच्छे अंदाज में रिपीट किया गया है। बनी इसराइल के अंदर भी आयत नंबर 80 पर 9 इन दो आयतों के अंदर दोबारा वो तहदी को रिपीट किया गया है, कुरान के उस चैलेंज को दोबारा रिपीट किया गया है। मौजूद सामीन हजरात, इसके बाद ये सूरत खत्म होती है इस लफ्ज के साथ और सजदे के साथ सूरत खत्म होती है। सजदे की जो आयत करीमा है, वह यखरून लिलअज़्क़ान यबकून व यज़ीदुहुम खुशुआ, वह अपनी ठुड्डियों के पर बल गिर जाते हैं, रोते हैं और उनका खुशू और ज्यादा हो जाता है। वह यखरून लिलअज़्क़ान यबकून व यज़ीदुहुम खुशुआ, किन के बारे में अल्लाह सुबहानहू तआला ने यह आयत कही है? यकीनन ये आयत करीमा तारीफ है उन लोगों के बारे में जो अहले किताब के अंदर से, सुबहान अल्लाह, उससे पहले की आयत आप जरा सुन लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। बनी इसराइल में उन लोगों के बारे में कही गई है जो ईमान लेकर के आए। देखिए, हमेशा उनकी बुराई नहीं, बनी इसराइल के अंदर यहूदियों में और ईसाइयों के अंदर, नसारा के अंदर वो लोग, आयत इस तरीके से है, वकुलना मिन बादिही लिबनी इसराइल इस्कुनुल अर्ध फइदा जाअ वअदुल आखिरा जिना बिकुम लफीफा وبالحق أنزلناه وبالحق نسل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس اور قرآن مجید जिसको हमने अलग अलग करके तुम पे उतारा है ताकि आप लोगों के सामने पढ़ें, अला मुकसिन टहर टहर कर, व नज़लनाहु तंज़ीला, कुल आमिनू बिही अव ला तुमिनू, आप कह दीजिए किनको, ये कुफ्फारे कुरैश को आप कह दीजिए तुम ईमान लाओ ना लाओ। इन्नल्लज़ीना उतुल इल्मा मिन क़ब्लिही, इससे पहले जिन्हें इल्म दिया गया है, सुभान अल्लाह, यकीनन अहले किताब है, अहले किताब है, इज़ा युतला अलैहिम, जब उनके ऊपर ये आयतें पढ़ी जाती हैं, यखिरून लिलअज़्क़ान सुज्जदा, अपनी ठुड्डियों के बल सजदे में गिर जाते हैं और वो कहते हैं व यकूलूना सुबहाना रब्बिना इन काना वअदु रब्बिना लमफ़ऊला, और वो कहते हैं पाक है हमारा परवरदिगार, पाक है हमारा परवरदिगार, इन काना वअदु रब्बिना, हमारे परवरदिगार का वादा पूरा होने वाला है। व यखिरून लिलअज़्क़ान, फिर उसके बाद कहा गया वो ठुड्डियों के बर गिरते हैं, रोते हैं और खुशू और खुजू में और ज्यादती हो जाती है जब आयतों को सुनते हैं। ये कहा गया, तारीफ की गई उन मुसलमानों की जो इससे पहले किताब दिए गए, यहूदियों में जो मुसलमान हुए, जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह अन्हु हैं, यहूदियों में मुसलमान हुए, ईसाइयों में जिन लोगों ने इस्लाम कबूल फरमा लिया, और बहुत सारे लोग जो उनमें से आए, मैंने सिर्फ एक नाम तुम्हारे सामने, और उनके डर को बताया गया, खौफ को बताया गया, कुरानी मजीद के सुनने के तरीके को बताया गया है। इसके साथ सूरह बनी इसराइल अल्हम्दुलिल्लाह यह सूरत खत्म होती है और वो सूरत शुरू होती है जिसकी फजीलत में यह कहा गया है, जिस घर में सूरह जुमा के दिन यह सूरत पढ़ी जाती है, अगले जुमा तक उस घर के अंदर नूर रहेगा, अगले जुमा तक उस घर में सुकून रहेगा, सुबहान अल्लाह। सूरतुल कहफ, जिसकी फजीलत यह है कि उसकी शुरू की 10 आयतें अगर कोई हिफ्ज कर लेता है, उसीमा मिनत दज्जाल, वह दज्जाल के फितने से इंशाअल्लाह तबारक व तआला महफूज रहेगा। इसके अंदर 110 आयतें हैं, जैसे मैंने आपके सामने कहा 70 पर 4 आयतें सुबहान अल्लाह इस पारे के अंदर पेश की गई हैं। सबसे पहले इस सूरत की फजीलत क्या है, यह खुद एक मजमून होता है। फिर असहाबे कहफ कौन है, असहाबे कहफ किसको कहते हैं, फिर इसके बाद इस सूरत के अंदर दो बाग वालों का किस्सा बयान किया गया है, फिर इसी सूरत के अंदर सुबहान अल्लाह किताब जो दी जाएगी, नामे आमाल जो दिया जाएगा उसके बारे में बताया गया है, फिर इसी सूरत के अंदर हजरत मूसा और खिजर का वाकया पेश किया गया है। इसके साथ साथ ये पारा मुख्तसर तौर पर मुअज़्ज़ज़ सामईन हजरात खत्म होता है। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जो जो मैंने आपके सामने कहा, बनी इसराइल बजात खुद, बनी इसराइल इसकी एक अहमियत है और यह खुद एक मजमून बनता है, जो सूरत है यह खुद एक मजमून बनती है। पहली बात हम इस पर शुरू करते हैं, बनी इसराइल किन का नाम है, बनी इसराइल जिसमें 111 आयतें हैं और मक्की सूरत है, यह नाम किसका है,
बनी इसराइल लकब है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का, इसराइल लकब है जी। बनी इसराइल कहते हैं याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद, याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, बनी इसराइल लकब है। जैसे फिरआउन कुरान मजीद में कहा गया है, वो भी एक लकब है, अबू लहब वो भी एक लकब है, सुभान अल्लाह। ऐसे अलकाब में से इसराइल एक लकब है याकूब अलैहिस्सलाम का। जहां तक इसकी फजीलत है, फजीलत के ताल्लुक से कहते हैं अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इस्माइल, बुखारी रहमहुल्लाह का इरशाद है, अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इस्माइल इमाम बुखारी रहमहुल्लाह का इरशाद है। वो कहते हैं इस सूरत के ताल्लुक से इबन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, समिअ तो इबन मसूद, इबन मसूद कहते हैं قال في بني اسرائيل والكهف ومريم انهن من عتاق الاول وهن من تلادي। जहां तक हदीस का सवाल है, इमाम बुखारी ने कहा है तो हदीस सही बुखारी में है, हदीस सही बुखारी में है। कहते हैं इमाम बुखारी रहमहुल्लाह इब्ने मसूद का कौल यह है, बनु इसराइल सूरे बनी इसराइल और सूरे कहफ और सूरे मरियम लगातार हैं सूरतें, एक दो तीन लगातार हैं ये सूरतें, इनके बारे में कहते हैं इन्नहुन्ना मिन इताकिल औल वहुन्ना मिन तिलादी। कहते हैं कि इनका ताल्लुक मेरे पहले और कदीम माल से है, मेरे पहले और कदीम माल से है। सुभान अल्लाह, एक सहाबी ये कहते हैं कि ये मेरा कदीम माल है, असल मेरी दौलत यही है। सहाबी का कौल ये है सारी दुनिया एक तरफ है और कुरान की ये सूरतें ये मेरी असल दौलत है। उसके बाद हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं इन सूरतों के ताल्लुक से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रात सूरह बनी इसराइल और सूरह जुमर की तिलावत किया करते थे। समय तो आयशा कान रजी अल्लाह तआला अन्हा यकूल कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकरा कुल लैलतिन बनी इसराइल व जुमर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रात बनु इसराइल और जुमर की तिलावत किया करते थे। अखरजहु अहमद, इमाम अहमद ने इस हदीस को बयान किया है, व नसई और इमाम नसई ने बयान किया है, व इब्न खुज़ैमा इब्न खुज़ैमा ने बयान किया है, वल हाकिम मुस्तदरक हाकिम में इमाम हाकिम ने बयान किया है। और कहते हैं वहादल इसनाद सही, वहादल इसनाद सही, और यह सनद सही है। दो बातें हमें मालूम हुई इस सूरत के ताल्लुक से, इस सूरत की फजीलत में दो बातें हमें मालूम हुई। पहली बात तो यह मालूम हुई कि सहाबा ये कहते थे, खासकर इब्ने मसूद का कौल पेश किया गया है कि ये सूरतें असल मेरी दौलत है। यकीन मानिए मेरे भाइयों मेरी बहनों, सुभान अल्लाह, जो सुकून अल्लाह तबारक व ताला ने उन गहरी नजर रखने वाले, गहरी नजर रखने वाले, तदब्बुर और तफहीम तफहम करने वाले लोग कुरान मजीद के अंदर जो तफहीम करते हैं, जो सोचते हैं, तदब्बुर करते हैं, उनको जो मजा मिलता है कुरान मजीद के अंदर, सारी दुनिया में और कोई चीज नहीं है जिसमें उतना सुकून मौजूद है। याद रखें इस बात को आप, इसीलिए सहाबा ये लफ्ज अपनी जबान से अदा किया करते थे कि हुन्ना मिन तिलादी, यही असल मेरी दौलत है, यही असल मेरी दौलत है। पूछिए उन मालदारों से, उन करोड़पतियों से, उन अरबपतियों से कि जितना माल कमाते जा रहे हैं, कमाते जा रहे हैं, कमाते जा रहे हैं, उसमें वो सुकून नहीं है। असल सुकून अल्लाह पाक ने जो रखा है वह इस कलाम मजीद में रखा है। इसीलिए जब वो लोग सुधरते हैं, पलटते हैं और इस कलाम को पढ़ते हैं तो कहते हैं कि यह असल दौलत है। सुभान अल्लाह, यह पहला मजमून है। दूसरा मजमून इसके अंदर, जैसे मैंने कहा दोबारा यह मजमून रिपीट नहीं होगा, इसलिए इसके बारे में मुख्तसर मुख्तसर तफसीर अभी मुझे करनी पड़ेगी। जो मजमून मैंने कुरान की आयत भी पढ़ी तुम्हारे सामने, सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। यह मजमून पहला, जो दूसरे मजमून के तौर पर हम इसमें ले सकते हैं वो ये है, पाक है वो अल्लाह तबारक व तआला, वो जात जिसने अपने बंदे को रात में चलाया मिनल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा की तरफ, वो मस्जिद अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु, जिसके अतराफ हमने बरकत दे रखी है, सुभान अल्लाह, लिनुरियहु मिन आयातिना, ताकि हम अपनी निशानियों को दिखाएं, इन्नहु हुवस समीउल बसीर, बेशक अल्लाह तबारक व तआला सुनने वाला है, अल्लाह तबारक व तआला देखने वाला है। मुअज्जज हाजरीन हजरात, आयत तो आपने सुन ली और आपका आपको आपने मुख्तसर तर्जमा भी उसका सुन लिया, चलिए कुछ तफसील आपके सामने इंशाअल्लाह तबारक व तआला। इसके अंदर दो बातें हैं, सबसे पहले इसमें इसरा का तज़किरा है। इसरा क्या है? मेराज। दो बातें, एक है इसरा और एक है मेराज। इसरा कहते हैं रात में चलाने को, इसरा कहते हैं रात में चलाने को, और मेराज कहते हैं वहां से बैतुल मुकद्दस से रात में कहां से कहां चलने को, रात में मस्जिद हराम से लेकर, यानी मक्के मुकर्रमा के अंदर जो मस्जिद हराम है वहां से लेकर बैतुल मुकद्दस को जो गए रात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको कहते इसरा। फिर वहां आपने इमामत करवाई, फिर वहां से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सातों आसमानों पर गए
उसको कहते हैं मेराज। सुभान अल्लाह, इतना बड़ा वाकिया है और इतनी चीजें इस वाकिए के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं कि हम लोग बहुत सारे असबाक इस वाकिए से ले सकते हैं, बहुत सारी अहादीस इसमें अल्हम्दुलिल्लाह पेश की गई हैं। उसमें से एक हदीस मैं आपके सामने पढ़ूंगा इंशाल्लाह तबारक व तआला। अनस इब्ने मालिक इसके रावी हैं, इस हदीस के रावी हैं, कहते हैं अनस इब्ने मालिक यकूल लैलत उसरिया बि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन मस्जिदिल काबा इन्नहु जाअहु सलातु नफर। पूरी हदीस है, वक्त भी नहीं है हमारे पास इस हदीस को पढ़ने के लिए। मुख्तसर तौर पर मौजूद सामिन, जहां तक हदीस का सवाल है, जिसे अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस को बयान करते हैं इस इसरा और मेराज के ताल्लुक से, अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال اتيت بالبراق وهو دابة ابيض فوق الحمار ودون البغل يضع حافره عند منتهى طرفه। अहादीस इमाम मुस्नद अहमद के अंदर मौजूद है, अहादीस सही बुखारी के अंदर मौजूद है, अहादीस सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है और बहुत सारी हदीसें हैं इसके अंदर। मुख्तसर इस हदीस को मैं इस तरीके से कहूंगा, अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस को, हजरत अबू ज़र गफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस को जब हम जमा करके देखते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है, अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें आपने सुना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक दाब्बा को लाया गया, एक जानवर को लाया गया, बुराख को, और उसे यह कहा गया कि वह जानवर जो है फौकल हिमार दूनल बगल, वह जानवर जो गधे से ज़रा बड़ा है और वह जानवर घोड़े से ज़रा छोटा है, सुभान खच्चर से ज़रा छोटा है, इस जानवर को लाया गया जिसे बुराख कहते हैं। उससे पहले अबू ज़र गफारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की यह हदीस है, इसे भी आप जहन के अंदर रखें। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फुर्रिज अन सक़्फ़ बैती व अना बिमक्का फनज़ल जिब्राइल ففرج صدري ثم غسله بماء زمزم ثم جاء بطست من ذهب ممتلئا حكمه وايمانا الله اكبر। कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मेरे घर में लेटा हुआ था, मेरे घर में मैं लेटा हुआ था, फुर्रिज अन सक़्फ़ बैती, मेरे घर की छत खोली गई, मेरे घर की छत खोली गई, व अन अभी मक्का, मैं मक्का शहर के अंदर मौजूद हूं, फनज़ल जिब्राइल, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, ففرج صدري, उन्होंने मेरे सदर को चीरा, मेरे सदर को चीरा, मेरे सीने को चीरा, ثم غسله بماء زمزم, फिर माए जमजम से, जमजम के पानी से मेरे सीने को उन्होंने धोया, ثم جاء بطست, फिर उसके बाद एक तश लेकर के आए, من ذهب, जो सोने का बना हुआ था, ممتلئ حكمتن و ایمانا, उस तश के अंदर दो चीजें रखी हुई थी, एक हिकमत रखी हुई थी और एक ईमान, فافرغه في صدري, उसको मेरे सीने के अंदर भर दिया, ثم اطبقه, फिर उस सीने को सी दिया, ثم اخذ بيدي فارج بي الى السماء الدنيا, फिर इसके बाद इस हदीस के अंदर, इस हदीस के रावी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, ये सही बुखारी में एक दो तीन तीन जगह पर है और सही मुस्लिम के अंदर ये एक जगह पर है। पहला वाकया ये बयान किया गया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरीके से किया गया, फिर उसके बाद आप इसको रखें सामने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं उसके बाद मेरे सामने बुराक को पेश किया गया। बुराक कौन सा है? सुभान अल्लाह, एक ऐसा जानवर, एक ऐसा जानवर है बुराक, सुभान अल्लाह, जिसके बारे में यह कहा गया है फौकल हिमार दूनल बगल, कि वह गधे से बड़ा है और खच्चे से छोटा है और उसकी स्पीड को इस तरीके से बताया गया है, यदा हाफिरा हुआ इन द मुंतहा तरफ ही, जहां तक उसकी निगाह जाती है वहां पर वो अपना पहला कदम रखता है, सुभान अल्लाह, इतना तेज, इतनी तेज रफ्तारी से दौड़ने वाला सुभान अल्लाह ये जानवर है। इससे पहले एक चीज मैं आपके सामने कह देता हूं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे सामने तीन चीजें पेश की गई, मेरे सामने तीन चीजें पेश की गई। एक और हदीस में इस तरीके से तस्किरा है, सुम्मा उती तो बी इनाइन, एक बर्तन मेरे सामने पेश की गई, उस बर्तन के अंदर तीन चीजें मौजूद थी, मिन खमरिन व इनाइम मिन लबन व इनाइम मिन आसल, एक बर्तन एक चीज थी उसके अंदर, एक बर्तन उसमें शराब की और एक बर्तन उसके अंदर दूध की और एक बर्तन उसके अंदर जो चीज मेरे सामने पेश की गई वह शहद की, और मुझसे कहा गया ये तीन चीजों में से आपको ये चीज उठा लीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फाखस्तुल लबन, मैंने उसके अंदर से दूध को उठा लिया, मैंने उसके अंदर से दूध को उठा लिया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझसे कहा सुभान अल्लाह हाज़िहिल फितरा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फितरत है, व अंत अलैहा व उम्मतुक, और आपकी उम्मत इस फितरत पर मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। एक और हदीस में इस तरीके से है, अगर आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शराब को अगर आप उठा लेते आपकी सारी उम्मत गुमराह हो जाती, आपकी सारी उम्मत गुमराह हो जाती। फिर इसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लफ्ज है, इस हदीस के अंदर भी इसको बयान किया गया है, और एक हदीस में जो मैं पढ़ रहा हूं तुम्हारे सामने मुस्नद अहमद की हदीस है, उस हदीस में कहा गया असबतल फितरा,
आप फितरत को आपने इंतखाब किया, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मुझे लेकर यहां से फसारा भी हत्ता आते ही तो बैतुल मुकद्दस, मुझे लेकर चले, मैं बैतुल मुकद्दस आया, फरबत्तुद्दाबा बिलहलकतिल्लती, फिर मैंने अपनी सवारी को वहां बांध दिया जहां सारे नबियों ने अपनी सवारियों को बांधा था, थुम्मा दखलतु, फिर उसके बाद मैं वहां दाखिल हुआ, फसल्लैतु फीहि रकअतैन, दो रकत नमाज मैंने पढ़ी, थुम्मा खरजतु, फिर मैं वहां से निकला, फातानी जिब्राइल, ये मौका था जहां पर वो तश्क को पेश किया गया जिसमें तीन चीजें रखी गई थी जिसका तस्किरा अभी कुछ देर पहले मैंने तुम्हारे सामने कहा, थुम्मा उरिजा बी इला समाई दुनिया, फिर मुझे पहले आसमान पर ले जाया गया, फस्तफ्तहा जिब्राइल, आसमान को खोलने के लिए जिब्राइल ने कहा, अंदर से आवाज आई, फकीला मन अंत, आप कौन हैं, कहा जिब्राइल, कहा गया मैं जिब्राइल हूं, कीला उमम माका, फिर पूछा तुम्हारे साथ कौन है, कहा मोहम्मद, कहा गया मेरे साथ मोहम्मद है, कीला वकद उरसिला इलैही, अंदर से आवाज आई, क्या तुम्हें उसकी उनकी तरफ भेजा गया था, قال قد ارسل الي, हां भेजा गया था, इतने सवालात के बाद ففتح لنا पहला दरवाजा हमारे लिए खोला गया, पहले आसमान का दरवाजा खोला गया, فاذا انا بآدم, फिर मैं क्या देखता हूं, पहले आदम, पहले आसमान में आदम अलैहि सलातो सलाम है, فرحب ودعا لي بخير, उन्होंने मुझे मेरे लिए खैर की दुआ की और मुझे मुबारकबादी दी, ثم عرج بي الى السماء الثانيه, फिर दूसरे आसमान पर गए, तीसरे आसमान पर गए, सिर्फ मैं नाम तुम्हारे सामने पढ़ना और मुख्तसर करके इस हदीस को मुख्तसर समराइज कर मैं आपके सामने इंशाल्लाह बयान करना चाहता हूं। पहले आसमान के अंदर आपने सुना आदम अलैहिस्सलाम, दूसरे आसमान में हजरत यहया और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, तीसरे आसमान में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, चौथे आसमान में हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, पांचवें आसमान में हजरत हारून अलैहिस्सलाम, छठे आसमान में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, सातवें आसमान में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैत मामूर से टेक लगाकर बैठे हुए थे, सुभान अल्लाह, ये सात आसमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पार किया। जैसे मैंने तुम्हारे सामने कहा, मैं सारी हदीस आपके सामने पढ़ नहीं पाऊंगा, मैंने इसको मुख्तसर कर लिया है मुआज़्ज़ज़ सामईन, इसके बाद वो मरहला आता है, अल्लाह के नबी ने बेशुमार बातें इसमें कही, बेशुमार बातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, आपने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने देखा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े अच्छे अंदाज में बयान फरमाई, कैसे हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम कैसे हैं, उनका उनका बदन कैसा है, कहते हैं अल्लाह के नबी लकी तो मूसा अलैहिस्सलाम, قال فنعت فإذا رجل حسبته قال مستريم رجل الرأس كأنه من رجال شنوا, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैंने हजरत मूसा को देखा, दराज कद के हैं, ऊंचे हैं, हाइट बड़ा ज्यादा है, सर के बाल घुंघरालू हैं, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खानदान शनुआ के आदमियों की तरह हैं, अल्लाह के नबी क्या कहते हैं, खानदान शनुआ एक जगह का नाम है वहां के, पूरे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी कैसे कैसे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बयान किया है, इससे ज्यादा जरूरी बातें हैं जो मुझे इस हदीस के अंदर इसरा और मेराज में मुझे आपके सामने बयान करना है। मैंने सारे नबियों का नाम कह दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा के पास गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दरख्त जो सिदरतुल मुंतहा है उसके पत्ते कैसे हैं, उसके फल कैसे हैं, ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, फिर ये भी कहा अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी तजल्ली सिदरतुल मुंतहा पर की, अल्लाह के नबी ने यह भी फरमाया, फिर ये कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां जाने के बाद अल्लाह सुबहानहु तआला ने मुझे क्या चीजें अता फरमाई, तीन चीजों का तस्किरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, एक नमाज और दूसरा सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयतें, सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयतें, ये तोहफा है जो अल्लाह सुबहानहु तआला ने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया है। अल्लाह तबारक व तआला जिंदगी भर अल्लाह हमें नमाज का पाबंद बनाए, ये ज्यादा जरूरी बात है। तीसरी चीज, मैंने इससे पहले भी एक होमवर्क आपको दिया था, शायद आपने किया होगा नहीं किया होगा मुझे नहीं मालूम, आपने किया है नहीं किया है मुझे नहीं मालूम, चलिए मैं कह देता हूं, तीसरी चीज जो अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया, आपकी उम्मत में जो भी आदमी शिर्क किए बगैर मरेगा अल्लाह उसे जन्नत में दाखिल अता फरमाए। ये तीन चीजें लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाह इस दुनिया में आए। इसमें इबरत मेरे और आपके लिए क्या है, सिर्फ वो इबरतें इसके अंदर देखते हैं और इंशाअल्लाह ताला आगे चलते हैं। जैसे मैंने कहा बेशुमार हादीस हैं इसके ताल्लुक से, ये मौका नहीं है तफसीली गुफ्तगू का, ये मौका नहीं है, मुख्तसर बात है, बात मुख्तसर करेंगे। पहली चीज जो तोहफा लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए वो बड़ा अहम है, उस तोहफे पे अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दूसरी बात, ये जो वाकिया पेश आया ऐसा वाकिया है आज के जमाने में भी लोग इस पर यकीन नहीं करेंगे, इतनी टेक्नोलॉजी होने के बावजूद भी
लोग आज के जमाने में यकीन नहीं करेंगे कि एक रात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से बैतुल मुकद्दस और बैतुल मुकद्दस से आसमानों का सैर किए, फिर आसमानों से होते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर आ गए। आज लोग इस बात की तस्दीक नहीं करेंगे, मगर उस जमाने में सहाबा का यह ईमान, सहाबा का यह यकीन कि हजरत अबू बकर सिद्दीक से आकर अबू जहल ने पूछा था, अगर कोई आदमी ऐसा कहता है तो तुम क्या कहोगे, तो अबू बकर सिद्दीक ने कहा अगर कोई कहता है तो वो झूठा है, ये एक रात में कैसे बैतुल मुकद्दस तक जा सकता है, तुम्हारे नबी कहते हैं। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा अगर मेरे नबी कहते हैं तो वो सच्चे हैं, अगर ये बात मेरे नबी कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे भाई दिमाग में समझ में आ जाए, लॉजिक में समझ में आ जाए, साइंटिफिकली समझ में आ जाए, फिर हम नबी की बात मानते हैं, तो उसमें वो दम नहीं है, वो बात में वो वजन नहीं है। नबी ने कहा तो हम मानते हैं, बाद में साइंस, बाद में सारी चीजें, सारी दुनिया बाद में है, इसी चीज के अंदर वजन है। ये वाकये से हमें ये इबरत निकल कर आती है, सुभान अल्लाह, ये वाकया हमें ये इबरत देता है कि नबी की बातों पर हमें यकीन रखा जाए। इस वाकये के अंदर और बेशुमार चीजें हैं, उसमें से एक चीज ये है, हमारे नबी की अहमियत इस वाकये से मालूम होती है। एक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह पाक ने गुफ्तगु की, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने तूर पहाड़ पर बुलाया, और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ने बात की, अल्लाह ने नबी को आसमानों पर बुलाया। आप पता लगा सकते हैं अहमियत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्हम्दुलिल्लाह समझने की, भाई ये सारी बातें अहले इल्म हजरात ने बयान की है। मेरे भाइयों, बहुत सारी चीजें अल्लाह के नबी ने देखी हैं, किसी मौके पर क्या क्या चीजें नबी ने देखी, उसमें क्या क्या इबरतें हैं, इंशाल्लाह आपके सामने कही जाएंगी। अल्लाह से दुआ है बिलखसूस इस मौके पर, अल्लाह तबारक व तआला मेराज का इतना बड़ा वाकया और उससे निकलने वाली जो इबरतें हैं, अल्लाह तबारक व तआला वो इबरतें हमें हासिल करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। मुआज़्ज़िज़ सामिन, इसके बाद जो मज़मून अल्हम्दुलिल्लाह इस पारे के अंदर पेश किया गया है, वो आयत नंबर 4 से लेकर आयत नंबर 8 तक, मैंने आयतें सरसरी मज़ामीन को बयान करते वक्त अब भाइयों के सामने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ दिया है। इन आयतों में वक़दीना इला बनी इसराइल फिल किताब लतुफ़सिदुन्न फिल अर्ज़ मरतैन व लतअलुन्न उलुवन कबीरा, हमने बनू इसराइल के लिए उनकी किताब में साफ फैसला कर दिया था कि तुम ज़मीन में दो बार फसाद बर्पा करोगे और तुम बड़ी ज़बरदस्त ज़्यादतियाँ करोगे। सुबहान अल्लाह, ये आयत करीमा मैंने पहली आयत पढ़ी है। इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ये फरमाता है इस फसाद की वजह से अल्लाह सुबहान व तआला ने उनको क्या अजाब दिया। फ़ैदा जा वअद उलाहुमा बअथना अलैकुम इबादल लना उली बअसिन शदीदिन फजासु खिलालद दियार वकान वअदम मफ़ऊला, याद रखने के लायक आयत है। इन दोनों वादों में से पहले के आते ही हमने तुम्हारे मुकाबले पर अपने बंदे भेज दिए जो बड़े ही लड़ाकों थे, बस वो तुम्हारे घरों के अंदर तक फैल गए और अल्लाह का ये वादा पूरा होना ही था, अल्लाह का ये वादा पूरा होना ही था। कितनी बड़ी बात है, ऐसे बंदों को अल्लाह ने भेजा सुबहान अल्लाह जो घरों में घुस के मारे, तुम्हारे घरों के अंदर तक फैल गए, सुबहान अल्लाह। उसके बाद ثم رددنا لكم الكرة عليهم وامددناكم باموال وبنين وجعلناكم اكثر نفيرا, फिर हमने उन पर तुम्हें गलबा अता किया, तुम्हारे दिन फेरे, समझ रहे, तुम्हारे दिन फेरे और माल और औलाद में तुम्हारी मदद की और तुम्हें बड़े जत्थे वाला बनाया, तुम्हारी मेजॉरिटी वाला अल्लाह कहता है। फिर उसके बाद इन अहसन तुम लि अनफुसिकुम व इन असा तुम फलाह, अगर तुमने अच्छे काम किए तो खुद अपने ही फायदे के लिए हैं और अगर तुमने बुराइयां की तो भी वो अपने ही लिए है। फिर जब दूसरे वादे का वक्त आया फैदा जा वादुल आखिर लियसू वजूहकुम वलियदखुल المسجد كما دخلوه اول مره وليتبروا ما علوا تتبيرا, दूसरे वादे का वक्त आया तो हमने दूसरे बंदों को भेज दिए ताकि वो तुम्हारे चेहरे बिगाड़ें, सुधरे नहीं। अल्लाह सुबहान तआला ने ऐसे लोगों को भेजा जो मार के चेहरे बिगाड़ दिए, काट दिए, नाक काट दिए, कान काट दिए, चेहरे बिगाड़ दिए, और पहली दफा की तरह फिर उसी मस्जिद में घुस गए, समझिएगा, वलियदखुलुल मस्जिद, मस्जिदों में घुस के मारे, कमा दखलूहु अव्वल मर्रा, जैसे पहली मर्तबा घुसे थे, वलियुतबिरू ततबीरा, और जिस चीज पर काबू पाए तोड़ फोड़ के उजाड़ के रख दिए। अल्लाह अकबर, समझ रहे हैं? आयत नंबर सात और आयत नंबर 8, उम्मीद है कि तुम्हारा रब तुम पर रहम करे, हां अगर तुम फिर भी वही करने लगोगे, फिर दोबारा गलती करोगे, सुबहान अल्लाह, असा रब्बुकुम अन यरहमकुम व इन उदतुम उदना, दोबारा गलती करोगे फिर वही रविश पर तुम आओगे तो हम दोबारा वैसे ही करेंगे। अल्लाह फरमाता है तुम दोबारा वही करने लगोगे तो फिर हम दोबारा वैसे ही करेंगे, और हमने मुनकिरों का कैद खाना जहन्नम को बना रखा है, वजअलना जहन्नम लिल काफिरीन हसीरा। ये जो आयात हैं
चारवें नंबर की आयत भी इसमें मिला लीजिए, 1, 2, 3, 4, 5। ये जो पांच आयतें हैं, ये पांच आयतें किन के ताल्लुक से हैं, किन के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला ने इन पांच आयतों के अंदर खबर दी है। मैंने आयत भी पढ़ा है और मैंने तर्जमा भी आप भाइयों के सामने किया है, तफसीर में जरा देख के पढ़ना चाहता हूं। यह इशारा है उस जिल्लत व तबाही की तरफ जो बाबल के फरमारवा बुख्ते नसर के हाथों हजरत मसीह अलैहिस्सलाम से तकरीबन 600 साल पहले यहूदियों पर यरूशलम में नाजिल हुई और उसने बेदरेक यहूदियों को कत्ल किया और एक बड़ी तादाद को गुलाम बना लिया। और यह उस वक्त हुआ जब उन्होंने अल्लाह के नबी हजरत शिया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया और हजरत इर्मिया अलैहिस्सलाम को कैद किया और तौरात के अहकाम की खिलाफ वर्जी की और मासियात का इर्तिकाब करके फसाद फिल अर्ज के मुजरिम बने। बास कहते हैं बुख्ते नसर के बजाय जालूत को अल्लाह तबारक व ताला ने उनके ऊपर मुसल्लत किया। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, यह पहली मरतबा अल्लाह का अजाब था अल्लाह ने उस जमाने के मुसलमानों को दिया था, समझ रहे हैं? ये उस जमाने के मुसलमान हैं, नबियों के मानने वाले, मगर नबियों को इन्होंने सताया, नबियों के अहकाम की खिलाफ वर्जी की और तौरात जो इनको दी गई थी उसकी इन्होंने खिलाफ वर्जी की, तो अल्लाह ने पहली मरतबा इनको मजा चकाया। और अल्लाह के मजा चकाने का अंदाज क्या है? अल्लाह गैरों को मुसल्लत करता है वक्त के मुसलमानों पर और वो इन्हें मारते हैं, घरों में घुस के मारते हैं। फिर अल्लाह जब इन्होंने तौबा की, अल्लाह ने दोबारा इनको वैसे ही हालत लौटा दी, अल्लाह ने गलबा दिया, इज्जत दी, अल्लाह ने सब कुछ इन्हें अता फरमाया। दोबारा फिर वापस इनकी रफ्तार बदल गई, वापस इन्होंने गड़बड़ियां की, तो अल्लाह तबारक व तआला ने दोबारा क्या गड़बड़ी इन्होंने की? ज़करिया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया, ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के पीछे पड़ गए थे, अल्लाह ने आसमान पर उठा लिया, दरपे हो गए थे। और फिर अल्लाह ने क्या किया, और एक मरतबा रूमी बादशाह टाइटस, इसको अल्लाह तबारक व तआला ने उनके ऊपर अल्लाह ने मुसल्लत किया। और उसने क्या किया, और उसने यरूशलम पर हमला किए, यहूदियों को उसने कैदी बना लिया, उनके माल लूटे, मजहबी सहीफे जो मिले, समझ रहे हैं आप? मजहबी सहीफे किसे कहते हैं? आसमानी किताबें, तौरात के जितने नुस्खे मिले, पाओं के तले रौंदा, बैतुल मुकद्दस और हैकल सुलेमानी को तोड़ के पाश पाश कर दिया। सुभान अल्लाह, ये होता है मेरे भाई। अल्लाह खुद कुरान में कह रहा, हमने भेजा उसको, हमने मुसल्लत किया टाइटस को, हमने मुसल्लत किया बुख्ते नसर को, हमने इन गैर गैर लोगों को इनके ऊपर मुसल्लत किया इनको मजा चकाने के लिए। और एक बड़ा लफ्ज है अल्लाह तबारक व ताला का, इन अहसन तुम अहसन तुम लिए, अच्छा अच्छे रहोगे तो तुम्हारे लिए अच्छा है, और अगर तुमने यही रविश दोबारा इख्तियार की, यही तुम्हारी जिंदगी हुई, तो फिर हम दोबारा वही करेंगे जो पहले हमने किया है। इसको सामने रखिए, इन पांच आयतों को सामने रखिए। अल्लाह के लिए इस माह मुबारक के अंदर आपसे गुजारिश कर रहा हूं मैं, इन पांच आयतों को सामने रखिए और आज के हालात पर गौर कीजिए, आज के हालात पर गौर कीजिए। गैर मुसलिमीन का हमारे ऊपर तसल्लुत, जालिमों का हमारे ऊपर तसल्लुत, मुसलमानों को मारना, लिंचिंग करना, मुसलमानों की प्रॉपर्टियों पर कब्जा करना, थोड़ा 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 थोड़ा, जो हालात सिर्फ एक मुल्क के नहीं हैं, सारी दुनिया में हालात ये हैं, सारी दुनिया के हालात ये हैं। और इसकी वजह, अहम वजह यह है कि मुसलमानों ने अल्लाह को नाराज किया है, मुसलमानों ने कुरान मजीद के अहकाम पर अमल नहीं किया, मुसलमानों को नफरत है। बड़ी तादाद कुछ अल्लाह के बंदे भी हैं, नेक बंदे भी हैं, जी जबानी नहीं अमली तौर पर मजाक उड़ा रहे हैं कुरानी अहकाम का। अल्लाह सुबहान व तआला ने गैरों को मुसल्लत किया है, अल्लाह ने गैरों को मुसल्लत किया है। इस मौके पर हमारे बड़े बड़े उलमा कहते हैं, जो मिसाल देते हैं, रेवड़ की मिसाल है, एक रेवड़ है और उसमें कुछ बकरियां हैं, एक चरवाहा है चराने वाला, और वो चरवाहे से नहीं चराया जा रहा है इसलिए कि बकरियां इधर उधर भाग जा रही हैं, तो उस चरवाहे ने कुछ कुत्तों को खरीदा है और वो कुत्तों का काम ये है जो बकरियां इधर उधर चली जाती हैं उन्हें पकड़ के लाएं और रेवड़ के अंदर रखें। हम बकरियां हैं, हमने छोड़ा है सीधा रास्ता, इसलिए हम पे कुत्ते मुसल्लत किए गए हैं और उनका काम यह है कि वो हमें इतना सताएं, इतना भोकें हमारे ऊपर कि वापस हम दोबारा रेवड़ में आ जाएं, जो हमारा सीधा रास्ता है। यही मिसाल अहले इल्म हजरात ने हमारे लिए दी है। आज दुश्मन का तसल्लुत, या अल्लाह का अजाब, यह हमारी गलती की वजह से है। मुझे ये सवाल का जवाब दीजिए, आज मुसलमानों में कौन सी गलती है जो नहीं है? कौन सी गलती है जो मुसलमानों में नहीं है? शिर्क नहीं है, बिदात नहीं है, जिना नहीं है, मां बाप की नाफरमानी नहीं है, चोरियां नहीं है, झूठ नहीं है,
और कारोबार में डंडी मारना नहीं है। वो कौन सी गलतियां हैं जो आज इस उम्मत में नहीं पाई जाती हैं? जी गलतियां हैं, हमने कुरान को छोड़ दिया है, इसीलिए ये अजाबात हमारे ऊपर मुसल्लत। और इलाज ये है, सबसे पहले इसका इलाज सुनिएगा, इसका इलाज ये है कि तौबा की जाए, तौबा की जाए, इस्तिग़फ़ार किया जाए और बैठ के सोचा जाए कि हमसे गलती कहां हो रही है। याद रखिएगा एक बात को, अगर दुश्मन हमसे लड़ रहा है तो हम इससे लड़ सकते हैं, मगर अल्लाह ने अगर इसको भेजा है तो हम लड़ नहीं पाएंगे, हम लड़ नहीं पाएंगे। हकीकत है ये, हकीकत है ये, रमजान के बाबरकत महीने में कह रहा हूं। इसलिए पहले राजी उसे कीजिए, वो ऑटोमेटिक इन सबको राजी कर देगा, ऑटोमेटिक हालात दुरुस्त हो जाएंगे। इसलिए कि अल्लाह कहता है हालात मैं दुरुस्त करता हूं, हालात को दुरुस्त करना मेरा काम है। सुभान अल्लाह, मैं सारे मेरे मुअज्जज सामीन से ये कहना चाहूंगा, अल्लाह के लिए तौबा करें, इस्तग़फ़ार करें, हालात अल्लाह तबारक व तआला खुद ब खुद बदल देगा। बनी इसराइल के अंदर ये पांच आयतों में ये पैगाम बड़े अच्छे अंदाज में, बड़े अच्छे अंदाज में अल्हम्दुलिल्लाह हमें दिया गया है। इसके बाद मुअज़्ज़ज़ सामीन हजरात, इसी पारे के अंदर मुख्तसर तफसीर में आयत नंबर 11 बड़ी अहम आयत करीमा है, मैंने कहा इसकी मुख्तसर तफसीर में करता हूँ। वयदुअल इंसानु बिश्शर्रि दुआअहु बिल खैर, इंसान जो है बड़ा जल्दबाज है, यकीनन जल्दबाज है, हम इसको पूरी तरीके से तस्लीम करते हैं। जी हां, इंसान इंसान जल्दबाज है। मैं तर्जमा करता हूं, देखो, वयदुअल इंसानु बिश्शर्रि दुआअहु बिल खैर वकानल इंसानु अजूला, और इंसान बुराई की दुआएं मांगने लगता है, बिल्कुल उसकी अपनी भलाई की दुआ की तरह। क्या तर्जमा है? जैसे भलाई के लिए दुआ मांगते हैं, वैसे कुछ लोग जो है बुराई की दुआ मांगते हैं, बद्दुआएं करते हैं, मांगते हैं। सुभान अल्लाह, और इंसान बड़ा ही जल्दबाज है, इंसान बड़ा ही जल्दबाज है। ये किस चीज के बारे में, किन के बारे में कहा जा रहा है आपके सामने मैं कह देता हूं। आदमी को जब कोई परेशानी आती है, कोई बीमारी, कोई तकलीफ, कोई गम, आदमी जो है अल्लाह तबारक व तआला से अल्लाह मुझे खत्म कर दे, क्या मांगता है? अल्लाह इससे बेहतर मुझे मार दे, मुझे खत्म कर दे। सुभान अल्लाह, याद रखिएगा, इससे पहले भी मजमून गुजरा है सूरह यूसुफ के अंदर, और किसी ने मुझसे सवाल भी किया है, क्या मौत की दुआ मांगी जा सकती है? आइंदा अगले पारे में, 16वें पारे में मरियम अलैहिस्सलाम का तस्किरा है, वहां मैं ये कहूंगा। आज सिर्फ मुख्तसर तफसीर में इतना मैं कहना मुनासिब समझता हूं, चूंकि ये दोबारा रिपीट होगी, ये बातें और रिपीट होंगी। किसी भी चीज के लिए आप बद्दुआ नहीं कर सकते, आप बद्दुआ नहीं कर सकते, अपने लिए, खासकर अपने लिए आप बद्दुआ नहीं कर सकते। और याद रखिए, एक हदीस में तुम्हारे हवाले करता हूं, सही हदीस है, और हदीस इस तरीके से, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला तदउ अला अनफुसिकुम, कभी भी अपने ऊपर बद्दुआ मत करो, पहला लफ्ज। दूसरा लफ्ज, वला अला अमवालिकुम, और अपने माल के बर्बादी के लिए कभी बद्दुआ मत करो, मेरा पूरा खत्म हो जाए, ऐसा हुआ तो अल्लाह मुझे सब गारत कर दे, कभी ऐसा मत बोलो। सुभान अल्लाह, अंतुआफिको, एक और लफ्ज भी है एक हदीस में, अपने औलाद के लिए बद्दुआ मत दो, किसको? अपने बच्चों को बद्दुआ मत दो। सुभान अल्लाह, ऐसा हो सकता है, अंतुआफिको मिन अल्लाह साअत इजाबतिन यस्तजीबु फीहा, हो सकता है वो घड़ी आ जाए उसमें जब आप बद्दुआ कर रहे हैं, जब अल्लाह तबारक व तआला ने कबूल होने की घड़ी रखी हो और वह कबूल हो जाए और आपके मांगने की वजह से वैसे ही हो जाए। अल्लाहु अकबर, समझ रहे हैं आप? मैं समझता हूं समझने के लिए इतना काफी है। इसके बाद मुअज्जज़ सामईन हजरात, अल्हम्दुलिल्लाह वो आयत करीमा जिसके बारे में मैंने खुद आपके सामने कहा है, चार अहबाब, मैंने आयत पढ़ी है, जब तर्जमा आया था मैंने आयत पढ़ी है, चार अहबाब ऐसे हैं जिनके ताल्लुक से, पहले आयत पढ़ देता हूं, 15वें नंबर की आयत है, मन इहतदा फइन्नमा यहतदी लिनफ्सिह, जो भी शख्स हिदायत पर आता है तो वो अपने लिए है, वमन ضل فإنما يضل عليها, और जो गुमराह होता है तो उसकी गुमराही उसी पर है, वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, कोई किसी दूसरे का बोझ कभी नहीं उठाएगा, वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीन हत्ता नबअथ रसूला, और हमारी ये सुन्नत नहीं है कि हम रसूल को भेजने से पहले किसी को अजाब दे दें। क्या कह रहा अल्लाह ताला? हमारी ये सुन्नत नहीं है कि हम रसूलों को भेजने से पहले अजाब दे दें। इस आयत की रोशनी में, आयत तो समझ गए आप, आयत समझ गए कि कोई मुसलमान होकर किसी दूसरे पर एहसान ना करे, समझ रहे हैं, कोई नमाजी बनकर इमाम साहब पर एहसान ना करे, कोई रोजा रखकर माँ बाप पर एहसान ना करें। अगर आप सुधर रहे हैं तो तुम्हारे लिए बेहतर है, दुनिया भी बनेगी आखिरत भी बनेगी। अगर बिगड़ रहे हैं, किसी का नुकसान नहीं है, नबी ने फरमाया सारी दुनिया अगर फाजिर हो जाए, किसी फाजिर के हाथ पर बयात कर ले, तब भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है,
समझ रहे हैं आप, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। अगर बिगड़ रहे हैं तो उसका वबाल भी तुम्हारे ही ऊपर होने वाला है, और कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा क़यामत के रोज, कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। और ये लफ्ज़ अल्लाह ने अपनी सुन्नत बयान कर दी। हमारी सुन्नत ये नहीं है, अल्लाह ताला कहता है सुभान अल्लाह, हमारी सुन्नत ये नहीं है कि रसूल को भेजने से पहले अल्लाह तबारक व तआला अज़ाब दे दे। मैं सहीहुल जामे अस्सगीर हदीस नंबर 880 पर एक पढ़ना चाहूंगा आपके सामने। इस आयत की रोशनी में अहसनुल बयान के मुसन्निफ ने इसको लिखा है, और बहुत अच्छी हदीस है, बहुत अच्छी हदीस है। हदीस इस तरीके से है कि मुफस्सरीन ने इससे मुराद दुनियावी अज़ाब लिया है, यानी आखिरत के अजाब को इससे मुस्तस्ना, आखिरत के अजाब से मुस्तस्ना नहीं होंगे। लेकिन कुरान करीम के दूसरे मकामात पर, सुभान अल्लाह पूरा पढ़ लेता हूं मैं, इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला का जो सुन्नत है, कानून है, अल्लाह ताला की जो सुन्नत है उसको बयान करते हुए सुभान अल्लाह एक लफ्ज ये जिक्र किया गया है। लेकिन कुरान करीम के दूसरे मकामात से वाज़े है, अल्लाह ताला लोगों से पूछेगा क्या तुम्हारे पास मेरे रसूल नहीं आए थे, क्या तुम्हारे पास मेरे रसूल नहीं आए थे, जिस पर वह इस बात में जवाब देंगे, जिससे यह मालूम होता है इरसाल रसूल और इंजाल कुतुब के बगैर अल्लाह ताला किसी को अजाब नहीं देगा। समझ रहे हैं आप, अच्छे अल्फाज में इन्होंने बयान किया, इरसाल रसूल और इंजाल कुतुब के बगैर किसी को अल्लाह अजाब नहीं देता। ताहम उसका फैसला कि किसी किस कौम या किस फर्द तक इसका पैगाम नहीं पहुंचा क्यामत वाले दिन, हो सकता है कुछ लोग ऐसे भी होंगे दुनिया में जिन तक यह पैगाम नहीं पहुंचा, हो सकता है। अहले फतरा भी उनको कहते, हदीस अहले फतरा भी उनको कहते हैं। तो अल्लाह किसी के साथ, अल्लाह तबारक व तआला जुल्म नहीं करेगा। कुछ नाम जिक्र किए गए, बहरा आदमी, पागल आदमी, फातिरुल अकल आदमी। फातिरुल अकल का मतलब होता है जिसको अकल नहीं है। और जमाने फतरत यानी दो नबियों के दरमियानी जमाने में मरने वाला आदमी जिस तक बात नहीं पहुंची, या इसी तरीके से हर वो आदमी जिस तक ये पैगाम नहीं पहुंचा है, अल्लाह तबारक व तआला उनका एग्जाम क़यामत में लेगा। मैंने हदीस कही, इब्न हिब्बान में है, मुसनद अहमद में है, और मैंने नंबर जो दी वो सही उल जामे और सगीर का नंबर है। अल्लाह तबारक व तआला उनकी तरफ फरिश्तों को भेजेगा क़यामत वाले दिन। फरिश्ता उनसे आकर कहेगा सारे के सारे जहन्नम में चले जाओ। अगर वो अल्लाह के इस हुक्म को मानकर जहन्नम में दाखिल हो गए तो जहन्नम उनके लिए गुले गुलजार बन जाएगी, जहन्नम उनके लिए गुले गुलजार बन जाएगी। बसूरत दीगर अगर उन्हें नहीं माना, कहा क्यों जाएं, तो उन्हें घसीट कर जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। अल्लाह, उनका इम्तिहान वहां होगा। सुभान अल्लाह, ये चार लोगों के बारे में जो मैंने सरसरी तौर पर अनावीन के वक्त में भी मैंने कहा आपके सामने, इसको अहसनुल बयान के मुसन्निफ ने भी पेश किया है, और इसको अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत सारी अहादीस, जितनी भी अहादीस इस ताल्लुक से बयान की गई हैं, वो सारी हदीसों को अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने इसमें पेश कर दिया है। हम इतना कह सकते हैं इस हदीस की रोशनी में हमारे जुनूबी हिंदुस्तान के एक आलिम जो दक्तूर हैं, जमिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा से बहुत पहले, बहुत पहले अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने दक्तूरा किया हुआ है, पीएचडी इन्होंने की हुई है, उनका ये मानना है हो सकता है कि आज के वो कुफ्फार जिन तक पैगाम ना पहुंचा हो, समझ रहे हैं आप, जिन तक पैगाम ना पहुंचा हो, इस हदीस की रोशनी में उनको अल्लाह ताला जन्नत में डाल दे, क़यामत में वो कामयाब हो जाएं, और हमें अल्लाह तबारक व ताला पैगाम नहीं पहुंचाने की जद में अल्लाह हमें जहन्नम में डाल दे। समझ रहे हैं? और मैं नाम बोल ही देता हूं, अब्दुल्ला जौलम साहब, दक्तूर अब्दुल्ला जौलम साहब, जो एक लंबे अरसे से अल्हम्दुलिल्लाह शेखुल हदीस हैं, सही बुखारी पढ़ाते हैं जमिया दारुस्सलाम उमराबाद के अंदर, उनका ये कहना है, इस हदीस को सामने रखकर वो ये कहते हैं हो सकता है, हो सकता है सुभान अल्लाह, अल्लाह तबारक व ताला जो है, जो वो काफिर, यह शर्त है, वो काफिर जिस तक पैगाम न पहुंचा हो उसको अल्लाह ताला इस हदीस की रोशनी में डाल दे, और हमें नई पैगाम पहुंचाने के लिए वो सारी हदीसें जो दावत का काम नहीं करने की जद में आती हैं, हमें अल्लाह ताला सजा दे दे। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमें वाकईतन दाई बनाए। मुजस्समीन, इसके बाद आयत नंबर 23, आयत नंबर 24 बहुत बड़ी आयत करीमा है, बड़ी अहम है, और कई दिनों से मैं इस आयत का हवाला देते आ रहा हूं, कई दिनों से मैं इस आयत का हवाला भी आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह देते आ रहा हूं, इसलिए मैं आज ये आयत आपके सामने पढ़ूंगा, और उसके बाद सरसरी तौर पर कुछ बातों के साथ इस पारे को हम खत्म करते हैं। एक बात याद रखें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगर कोई छूट गया, आइंदा अगर वो मज़मून आ रहा है तो मैं ज़रूर उसे इंशाअल्लाह तआला बयान करूंगा। बड़ी बड़ी आयत है ये, और इसका तस्किरा इंशाअल्लाह तबारक व तआला फिर दोबारा भी आ रहा है,
انشاءاللہ 21ویں پارے کے اندر اس کا تذکرہ آ رہا ہے اور بہت ساری جگہ پر بھی دوبارہ یہ تذکرہ انشاءاللہ ریپیٹ ہوگا. پھر بھی سن لیجئے, یہاں بڑے اچھے انداز میں اللہ نے اس کا تذکرہ کیا ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, فیصلہ کیا تمہارے رب نے کہ عبادت صرف اس کی کریں, عبادت صرف اس کی کریں اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کریں. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, اگر ان میں سے کوئی ایک یا وہ دونوں, اللہ کا لفظ ایسے ہی ہے, ان میں سے کوئی ایک, ان دونوں میں سے کوئی ایک یا وہ دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں, عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ, تو تمہیں تم ان کو اف نہ کہو. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, انہیں مت ڈانٹو. وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, اور ان سے نرم گفتگو کرو. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور ان کے آگے اپنے بازوؤں کو نرم رکھو. وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, اور کہو اے میرے پروردگار ان دونوں پر تو رحم فرما جیسے انہوں نے میرے بچپن میں میری تربیت کی. كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اللہ اکبر. معزز سامعین حضرات, ماں باپ کیا ہیں, ماں باپ کی اہمیت کیا ہے؟ اللہ عز و جل نے اس پارے کے اندر ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پیش کیا ہے اور بڑے اچھے انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے پیش کیا ہے. اس میں پانچ احکامات بیان کیے گئے. پہلی چیز, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا کہ دونوں میں سے کوئی ایک, دونوں میں سے کوئی ایک, دیکھیے دونوں میں سے کوئی ایک, الحمدللہ, جی ہاں, اس سے پہلے آپ اس کو بھی رکھ لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حق کے بعد قرآن مجید میں اللہ نے ماں باپ کے حق کو بیان کیا. یہ بڑی بات ہے, ماں باپ کے حق کو بیان کیا, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے, حسن سلوک کیا جائے. اور ساتھ میں یہ لفظ ہے, ان دونوں میں سے کوئی ایک, اکثر ایسا ہوتا ہے بوڑھے ہوتے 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 ایک ہی رہ جاتے ہیں, دو بھی ایک ساتھ نہیں چلتے, بوڑھے ہوتے ہوتے ایک رہ جاتے ہیں. جب دونوں ساتھ میں رہتے ہیں تو ایک دوسرے کے غموں کو, ایک دوسرے کی پریشانیوں کو آپس میں بانٹ لیتے ہیں. اس لیے کہ قرآن نے کہا ہے میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے لباس ہیں, ایک دوسرے کے لیے لباس ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اکیلے جب پڑ جاتے ہیں تو پھر ایسا لگتا ہے کہ ان کی دنیا کھو گئی ہے, ان کی دنیا کا سب سے بڑا سہارا ان سے کھو گیا ہے. اسی لیے قرآن مجید نے پہلے جو ترجمہ کیا ہے, ایک کو پاؤ, دونوں میں سے ایک کو, یا خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو جن کو دونوں مل جائیں, یا دونوں ایک ساتھ مل جائیں بڑھاپے کی عمر میں تو وہ بچوں کی طرح ہو جاتے ہیں. قرآن میں اللہ نے کہا ہے, ہمارے رب نے ہم سے کہا ہے, انہیں اف نہ کہو, انہیں اف نہ کہو, انہیں ڈانٹو نہیں. دوسرا حکم ہے انہیں ڈانٹو نہیں. تیسرا حکم ہے وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, پوری ویلیوم کو ڈاؤن کر کے, آواز کو ڈاؤن کر کے نرم گفتگو والدین سے کرو. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور ان کے سامنے اینڈ کے نہیں, اپنے آپ کے اپنے بازوؤں کو جھکا کے کھڑو. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا, اور ہمیشہ ان کے لیے دعائیں مانگتے رہو, ہمیشہ ان کے لیے دعائیں مانگتے. کتنی بڑی آیت کریمہ ہے, کتنی بڑی آیت کریمہ ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میرے معزز دوستوں اور بزرگوں, علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کے بارے میں جو لکھتے ہیں, یقول تعالی, اللہ عز و جل کہہ رہا ہے, امرن بعبادتہ وحدہ لا شریک لہ فإن القضاء ہنا بمعنى الامر. سبحان اللہ, پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی عبادت اور توحید کا اللہ نے حکم دیا, اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کو اللہ نے ملایا. بہت ساری جگہ پہ یہ دونوں مضمونوں کو ایسے ملا کے بیان کیا گیا ہے, مضمون کو ملا کے بیان کیا گیا ہے. اللہ ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. جو آیت میں نے پڑھی ہے معزز سامعین, اللہ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. رمضان کی حدیث بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے تین مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا ہے, اور تینوں مرتبہ آپ نے 100 بار یہ حدیث سنی ہوگی. اس میں سے ایک مرتبہ وہ ہے, صحابہ کو آپ نے کہا میں نے آمین کیوں کہا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ آمین کیوں میں نے کہا, کہا جبرائیل علیہ السلام آئے, اتانی جبرائیل, اور جبرائیل نے یہ کہا کہ جس کے سامنے تمہارا نام لیا جائے اور درود نہ پڑا جائے اس کی ناک خاک آلود ہو, ناک مٹی میں مل جائے, یعنی وہ آدمی ذلیل ہو, تو میں نے آمین کہا. جس کے سامنے پھر جس سے رمضان ملے اور وہ اس میں گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے اس کی ناک خاک آلود ہو, میں نے آمین کہا. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, رغم انف امرئن, جسے ماں باپ ملیں یا ان میں سے کوئی ایک ملے ان کی خدمت کر کے وہ جنت میں داخلہ نہ لے لے, ایسے انسان کی ناک خاک آلود ہو. رمضان کو ماں باپ کی خدمت سے ملا کر, ایک ہی حدیث میں اس کو بیان کیا گیا ہے, ایک ہی حدیث میں اس کو بیان کیا گیا ہے.
कबीरा गुनाहों की जो लिस्ट हमारे सामने बयान की जाती है, उस लिस्ट के अंदर मुआज़्ज़िज़ सामईन हज़रात उकूकुल वालिदैन बहुत ऊंचे नंबर पर है, माँ बाप की नाफरमानी बड़े ऊंचे नंबर पर है। मुआज़्ज़िज़ सामईन हज़रात, वालिदैन के ताल्लुक से जब बात आती है, माँ बाप के ताल्लुक से जब बात आती है, मैं आपके सामने ये बता दूं, एक हदीस मैं आपके सामने पढ़ दूं। सुभान अल्लाह, हदीस इस तरीके से है। अन सुलेमान बिन बुरैदा अन अबीहि अन्न रजुलन काना फि तवाफ हामिलन उम्मुहु, माँ बाप का जो हमारे ऊपर कर्ज है वो कर्ज के लिए हदीस बयान की गई है। काना फि तवाफ हामिलन उम्मुहु यतूफु बिहा, एक आदमी अपनी माँ को तवाफ में अपने कंधों पर उठा के तवाफ कर रहा था। काना फि तवाफ हामिलन उम्मुहु यतूफु बिहा, फसअल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तवाफ करने के बाद उसने आकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, हल अदैतु हक्कहा, क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं उसको अपने कंधों पे उठा के मैंने तवाफ किया है, क्या मैंने इसका हक अदा कर दिया? अल्लाह के नबी फरमाते हैं, قال الله ولا بسفره واحده او كما قال ثم الله بس, कहते हैं कि तुमने एक चीख का भी हक अदा नहीं किया है। अल्लाहू अकबर, तुमने एक चीख का भी हक अदा नहीं किया। तुम्हारी जचकी के वक्त में, तुम्हारे पैदा होने के वक्त में जो तड़पी है तुम्हारी माँ, सुबहान अल्लाह, उसकी एक तड़पने का भी तुमने हक अदा नहीं किया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कुछ लोग हैं जिनका हक हम सारी दुनिया में अदा नहीं कर सकते, सारी दुनिया में अदा नहीं कर सकते। हम समझते हैं थोड़े से टैबलेट दिलाकर हमने इनका हक अदा कर दिया, हम समझते हैं चार बच्चों में कोई नहीं रखा मैं रख लिया इसलिए मैंने हक अदा कर दिया। नहीं नहीं, हम उनके एक चीख का, एक तड़प का हम हक अदा नहीं कर सकते। ऐसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। इस हदीस को शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने सहीहुल अदब अल मुफरद के अंदर बयान किया है, और इस हदीस को इमाम बज्जार ने बयान किया है, बहुत सारे लोगों ने इस हदीस को बयान किया। मौजूद सामेईन, आपने सुन लिया अल्लाह के नबी ने क्या कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका हक तो हम अदा ही नहीं कर सकते, अदा ही नहीं कर सकते। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, मैं हदीस पढ़ता, मुआविया बिन जाहमा अस्सलमी, जी हाँ, मुआविया बिन जाहमा अस्सलमी कहते हैं, अन्ना जाहमा जा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाहमा अस्सलमी अल्लाह के नबी के पास आए। फकाल या रसूल अल्लाह, उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अरदतुल गज़्ब, मैं जिहाद करना चाहता हूँ, लड़ाई पे जाना चाहता हूँ, वजीतु का अस्तशीरुक, और मैं आपके सामने आया हूँ कि मैं आपसे मशवरा करूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे सवाल कर रहे हैं, सुनो गौर से, सुनो गौर से, अल्लाह के लिए गौर से सुनो। फहल्लका मिन उम, जिहाद पर जाने वाले सहाबी से नबी फरमाते हैं, तुम्हारे घर में तुम्हारी माँ है, तुम्हारी माँ जिंदा है? फहल्लका मिन उम, قال نعم, जामा सलमी कहते हैं हाँ मेरी माँ जिंदा है। फकाल, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, इल्जमहा, क्या लफ्ज है नबी का, इल्जमहा, एक लम्हे के लिए भी उन्हें ना छोड़ो अकेला, उनको लाजिम पकड़ो। फइन्नल जन्नत तहता रिजलैहा, इसलिए कि जन्नत उनके पैरों के नीचे है। सुम्मसानिया, फिर दोबारा आपने कहा, सुम्मसालिसा, सहबारा, तीसरी मरतबा आपने कहा, फी मकाइद शत्ता, अलग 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 जगह पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बयान किया। रवाहु नसई वबनु माजा, इमाम नसई ने इसको रिवायत किया, इबन माजा ने उसको रिवायत किया। वल हदीतु सही, हदीस सही है। वाफ़क़हु ज़हबी वक़ाल अल अल्बानी फी सहीही सुनन नसई, इमाम अल्बानी रहमहुल्लाह ने सही हदीस के अंदर नसई में इसको बयान किया है। मुअज़्ज़िज़ सामईन हज़रात, मेरा सवाल है, मेरा सवाल है उन सारे लोगों को जो माँ को छोड़कर, उसकी दवाई को छोड़कर कई दिनों के लिए बाहर चले जाते हैं, कई दिनों के लिए बाहर निकल जाते हैं, क्या दुरुस्त है हमारे लिए, क्या जायज़ है हमारे लिए? अल्लाहु अकबर, हमारे लिए जायज़ है कि हम बूढ़ी गरीब माँ को, बूढ़ी माँ को जो बीमार है उसे छोड़ के हम चले जाते हैं? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कोई दवाई ला कर देने वाला, और कहते हैं कि अल्लाह के रास्ते में, कहाँ अल्लाह के रास्ते में, ये कहां गए थे जहां असल में? क्यों नबी ने मना किया है इनको? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना, क्यों अल्लाह के रसूल ने मना किया है इनको? समझने की बात है, समझने की बात है। अल्लाह के लिए समझिए, अल्लाह के लिए समझिए, इससे बड़ी खिदमत क्या होगी दीन की, इससे बड़ी दावत क्या होगी दीन की? अल्लाह के नबी ने फरमाया उनके पैरों के नीचे जन्नत अल्लाह ने रखी है, अल्लाह ने रखी है। ये आदाब अल्लाह ने बयान किए, और यह हक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। एक बात, चूंकि ये वक्त हमारा गुजरता जा रहा है, एक बात पर मैं बात खत्म कर आगे लेकर जाऊंगा बात को, और ख़त्म करूंगा आज के इस दर्स को। बात मालिक बिन रबिया साइदी कहते हैं, बैनमा अना जालिस इंदा रसूलिल्लाह, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा हुआ हूँ। वल हदीथ सहीह सहाउल हाकिम, इमाम हाकिम ने इसको सही करार दिया है। सुबहान अल्लाह, अल अदबुल मुफरद के अंदर भी ये मौजूद है। मैं बैठा हुआ था, इज़ जाअहु रजुलुन मिनल अंसार, एक अंसारी सहाबी आए,
فقال يا رسول الله انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم هل بقي علی من بر ابوی شیء بعد موتهما ابرهما, میرے ماں باپ کے مرنے کے بعد بھی کوئی چیز باقی ہے حسن سلوک میں ان کے ساتھ کر سکتا ہوں؟ کتنا بڑا ہمارا دین ہے. اللہ اکبر. قال نعم, اللہ کے نبی نے کہا ہاں. چار باتیں ہیں, الصلاۃ علیہما ہمیشہ ان کے لیے دعا کرتے رہنا, ہمیشہ, والاستغفار لہما ان کے لیے استغفار کی دعا کرتے رہنا, وانفاذ عہدہما اللہ اکبر انہوں نے اگر کوئی وعدہ کیا ہے اس کو پورا کرنا, واکرام صدیقہما ماں باپ کے دوستوں کی عزت کرنا, وصلۃ الرحم التی را رحمانک الا من قبلہما ماں باپ سے جو رشتے ملتے ہیں, چچا ہیں, خالہ ہیں, اسے جوڑ کے رکھنا. اللہ اکبر. بعض لوگوں نے اس کی روایتوں میں علت بیان کی ہے, مگر مختصر طور پر ان الفاظ کو علماء اکرام نے صحیح قرار دیا ہے. معزز سامعین حضرات, والدین کا بڑا حکم ہے, بڑا حق ہے ہمارے اوپر. اس مختصر وقت میں میں نہیں کہہ پاتا, مختصر تفسیر ہے, اس لیے میں نے کچھ احادیث آپ کے سامنے ذکر کی ہیں. یقین مانیے, اللہ سے دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, اور اللہ کے لیے میں گزارش کرتا ہوں اس موقع پر ماں باپ کو لے جا کر کے کسی اولڈ ایج ہوم میں مت رکھیے, اللہ کے لیے مت رکھیے, ان کو بوجھ نہ سمجھیے. یہ نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, یہ نعمت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی. یہ جانے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ یہ کتنی بڑی نعمت تھی, کتنی بڑی. ساری دنیا بھی بیچ دو گے تو یہ نعمت کو آپ خرید نہیں پاؤ گے میرے معزز دوستوں اور بزرگوں. اس کے بعد جیسے میں نے کہا اس پارے کے اندر امام کون ہوتے ہیں, سبحان اللہ, اس کو بیان کیا گیا ہے. اور میں اس موقع پر اس علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کا وہ لفظ میں آپ کے سامنے پڑھنا مناسب سمجھتا ہوں. ہاں, وسیلے کے بارے میں اس کے اندر تذکرہ ہے, جو شاید آئندہ وہ تذکرہ وسیلے کے بارے میں نہیں آئے گا, اس لیے میں مناسب سمجھتا ہوں سب سے پہلے اس کو آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں. آیت نمبر 57 وسیلے کی آیت کریمہ ہے. اس سے پہلے یہ آیت ایک جگہ پر گزری ہے الحمدللہ, آج دوبارہ یہ آیت کریمہ ہمارے سامنے گزر رہی ہے. آیت اس طریقے سے ہے, اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ ان عذاب ربک کان محذورا. یہ آیت کریمہ, میں نے کہا یہ آیت کن کے تعلق سے اتری ہے, پہلے ہم اس کو پڑھتے ہیں. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ, یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے ہیں. یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ, اور وسیلہ طلب کرتے ہیں, وسیلہ چاہتے ہیں اپنے رب کی طرف. یبتغون الی ربہم الوسیلہ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ, ان میں سے کون زیادہ نزدیک ہو جائے. ویرجون رحمتہ اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں, ویخافون عذابہ اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں. ان عذاب ربک کان محذورا, یقیناً تیرے رب کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے, تیرے رب کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے. معزز سامعین حضرات, اس سے پہلے بھی جیسے میں نے کہا چھٹویں پارے میں وسیلے کا تذکرہ آیا ہے, اور آج کے اس دور میں وسیلہ بہت بڑی بات ہے, آج کے اس دور میں وسیلہ بہت بڑی بات ہے. آیت میں نے پڑھی, ترجمہ میں نے آپ کے سامنے کیا ہے. ابھی چلیں, یہ آیت نازل کیوں ہوئی؟ سب سے پہلے آیت نازل کیوں ہوئی, سبب نزول کیا ہے, آیت کے نازل ہونے کا سبب کیا ہے, پہلے اس کو ہم پڑھتے ہیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, عرب کے ان لوگوں کے بارے میں یہ آیت اتری ہے جو جنات کو وسیلہ بنا کر اللہ کی عبادت کرتے تھے. اللہ اکبر, سمجھیں آپ, جنات کو وسیلہ, بیچ میں وسیلہ بنا کر اللہ کی عبادت کرتے تھے. ہوا یہ جنات مسلمان ہو گئے, جنات مسلمان ہو گئے, ان کو خبر ہی نہیں ہے, اور ان کے پجاری اس سے بے خبر رہے, ان کے پجاری اس سے بے خبر رہے. ان کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت اتاری, ارے پاگل ہو, جن کو تم وسیلہ بنا رہے ہو وہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہیں, ان کو خود امید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, اور تم ان کے پیچھے بھاگ رہے ہو. کتنی بڑی بات ہے اور کتنی پیاری بات عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کی روشنی میں بیان کی ہے. چلیے پہلے بات کرتے ہیں, وسیلہ کہتے کسے ہیں, وسیلہ کس کو کہتے ہیں؟ امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, ان الوسیلہ التی ہی القربۃ تصدق علی التقوی وعلی غیرها من خصال الخیر التی یتقرب العباد بها الی ربہم. کہتے ہیں وسیلہ کہتے ہیں ہر اس نیک عمل کو, ٹھیک ہے, ہر اس نیک عمل کو جس کے ذریعے سے, سب سے پہلے جس کے ذریعے سے ایک بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے, ہر اس نیک عمل کو وسیلہ کہتے ہیں جس کے ذریعے سے بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے. اور یہ تقوی کو بھی کہہ سکتے ہیں, اور ساری خصال الخیر, سارے نیک اعمال اس کے اندر شامل ہیں. سمجھ میں آ گئی بات, ایک پہلی تعریف وسیلے کی کی گئی, سبحان اللہ. دوسری تعریف,
इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु, इमाम मुजाहिद और हजरत हसन अब्दुल्लाह इब्ने कसीर, इन सभी लोगों ने वसीले की तारीफ ऐसे की है, वल वसीला ही अल्लती यतवस्सलु बिहा इला तहसीली मकसूद, किसी चीज को हासिल करने के लिए दरमियान में कोई जरिया कोई बनाया जाता है, यह है वसीला। सुभान अल्लाह, यह है वसीला। और इसको क्या वसीला हमारे दीन में जायज है? सुभान अल्लाह, उर्दू जबान में अहसन बयान के मुसन्निफ ने ऐसे कहा है, किसी मकसूद के हुसूल का जरिया, किसी मकसूद के हुसूल का जरिया, इसको वसीला कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या वसीला हमारे दीन में जायज है? क्या वसीला हम पकड़ सकते हैं? हां जायज है, समझिएगा, जायज है। किसका ले सकते हैं वसीला? अल्लाह के नेक नामों का वसीला ले सकते हैं, हमारे जो अमल साले हैं, अमल साले का वसीला ले सकते हैं। एक मुसलमान की दुआ दूसरे मुसलमान के लिए वसीला बन सकती है, उसकी नजात का जरिया बन सकती है। इसको शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाहि अलैह ने किताब अल वसीला के अंदर जिक्र किया है। हां, ये तीन चीजें वसीला बन सकती हैं, मगर आज जिन लोगों ने वसीले के नाम पर खबर परस्ती के दुकानों को खोल के रखा है, वसीले के नाम पर शिरक के दुकानों को खोल के रखा है, वो हमारे दीन के अंदर हराम है, शिरक है। सुभान अल्लाह, शिरक अकबर है, इसे बचने की हमें जरूरत है मेरे भाई। ये वसीला नहीं, ये वसीला नहीं, ये बहुत अजीम गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है, ये जायज नहीं है। देखिए, जो आदमी जिंदा है उससे आप कह सकते हैं आप मेरे लिए दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआ को कबूल करे, जायज है। हदीस सही बुखारी की है, अल्लाहुम्मा इन्ना कुन्ना नतवस्सलु इलैका नबी नबीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतुस्कीना फतस्कीना व इन्ना नतवस्सलु इलैका बिअम्मी नबीना फस्कीना قال فيسقون। सही बुखारी में, ऐ अल्लाह, जब तक तेरे नबी जिंदा थे हम उनके वसीले से तुझसे दुआ मांगते थे बारिश की, और तू हमें बारिश नाजिल फरमाता था। इस वक्त हम नबी के चचा से दुआ मांग रहे हैं, हजरत अब्बास नबी के चचा से मांग रहे हैं, ऐ अल्लाह तू हमें बारिश दे। अल्लाह सुबहान व तआला उन्हें बारिश देता था, अल्लाह सैराब करता था। मुआज़्ज़िज़ सामीन, क्यों अल्लाह के नबी की कब्र के पास सहाबा नहीं गए जब बारिश नहीं हुई? क्यों खड़े होकर नहीं कहे अल्लाह, ऐ अल्लाह इस कब्र के अंदर जो नबी मौजूद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इमामुल अंबिया, इनके वसीले से तू बारिश नाजिल फरमा। क्यों हजरत उमर ने कहा कि नहीं, जब तक थे मांगते थे और उसके बाद हम चचा से मांगने लगे हैं जो जिंदा हैं? जिंदा आदमी से कहिए, जो लोग नहीं हैं जिंदा उनसे क्यों मांग रहे हो भाई? क्यों अकीदों को बिगाड़ रहे हो? और जो नहीं कहते हैं, गलत कहते हैं, उनको उल्टा काफिर कहते हैं, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ये मसला है, उनको उल्टा काफिर समझते हैं। क्यों इस गुमराही को फैला रहे हो मेरे भाई? अल्लाह के लिए इस गुमराही को बंद करो, बंद करो अल्लाह के लिए। सुभान अल्लाह। इसके बाद मुआज़्ज़िज़ सामीन हजरात, एक बड़ी अच्छी चीज के साथ मैं खत्म करता हूं। कल सूरह कहफ आने वाली है, दो पारों में तकसीम है, इसलिए इंशाअल्लाह ताला 16वें पारे में सारी बातें सूरह कहफ की हम इंशाअल्लाह समेटने की कोशिश करेंगे। आज की यह इंशाअल्लाह तबारक व ताला आखिरी बात मैं आप भाइयों के सामने पढ़ूंगा इंशाअल्लाह। हमने 70 पर एक नंबर की आयत और 70 पर दो नंबर की आयत सूरह बनी इसराइल की बड़ी अहम आयत है। तर्जमा सुन लीजिएगा पहले। यौम नदउ कुल्ला उनासिम बि इमामिहिम, जिस दिन हम हर जमात को उसके पेशवा समेत बुलाएंगे, इमाम के साथ बुलाएंगे, फिर जिनका भी आमाल नामा दाएं हाथ में दिया जाएगा तो वह शौक से अपना नामे आमाल पढ़ने लगेंगे, और धागे के बराबर, क्या लफ्ज अल्लाह ने इस्तेमाल किया है, धागे के बराबर भी जुल्म नहीं होगा। 70 पर एक नंबर की आयत। ओमन का नफी हाजी आमा, और जो कोई इस जहां में, इस दुनिया में अंधा रहा वो आखिरत में भी अंधा होगा और रास्ते से भटका हुआ होगा। आयत नंबर 70 पर दो, 70 पर एक भी आयत भी मैंने पढ़ी और 70 पर दो नंबर की आयत भी मैंने पढ़ी। अब चलिए मैं इंशाअल्लाह ताला इब्ने कसीर को पढ़ना चाहता हूं। अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाहि अलैह इस आयत की शरह में कहते हैं, पहले आयत का माना यह है कि अल्लाह तबारक व ताला रोज़ क़ियामत में हर कौम को उनके इमाम के साथ बुलाएगा। ईसा अलैहिस्सलाम की कौम को हजरत ईसा के साथ, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को हजरत मूसा के साथ, सुबहान अल्लाह, सबको बुलाएगा, और हमें इंशाअल्लाह तबारक व ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। अब इसको सुन लीजिए क्या कहा गया है। वकाल बाद सलफ, इब्ने कसीर लिखते हैं, बाद सलफ ने कहा, इब्ने कसीर के सलफ, ठीक है, उनके जमाने में, हाजा अकबर शरफ ले असहाबुल हदीस, ये बहुत बड़ा शरफ है असहाबुल हदीस के लिए, ले अन्ना इमाम नबी,
इसलिए कि उनके इमाम नबी हैं। अल्लाह अकबर, समझ रहे हैं आप। लिअन्ना इमामहुम अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फअहलुल ईमान, तो अहले ईमान इतम्मु बिल अंबियाए अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, उनको जो है नबियों के साथ पुकारा जाएगा। वह अहलुल कुफर इतम्मु बिअइम्मतिहिम, उनको अपने अपने इमामों के साथ पुकारा जाएगा। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, लतत्तबिउ कुल्लु उम्मतिन मा कानत ताबुद, और हर कौम जिसकी इबादत करती थी वो उसके पीछे पीछे खड़ी होगी। अल्लाहु अकबर। और इंशाल्लाह मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इंशाल्लाह हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे खड़े होंगे, कितनी बड़ी बात है। दूसरी जो आयत करीमा है, जो इस दुनिया में अंधा होगा वो आखिरत में भी अंधा होगा। समझ में आ रही है आयत आपको? इसका ये माना हरगिज़ नहीं है कि जिसे अल्लाह ने बीनाई इस दुनिया में नहीं दी थी आखिरत में भी अल्लाह उसे बीनाई नहीं देगा। नहीं नहीं नहीं, दलीलें आने के बावजूद भी जो अंधे की तरह रहा दुनिया में, देखकर भी जो अंधा बना रहा, जो बुजुर्गाने दीन के तरीके को या अपने मां बाप के तरीके को छोड़ने से इंकार करता रहा, क़यामत में भी उसकी वही हालत होगी। डरने की जरूरत है, डरने की अल्लाह से दुआ है। अल्लाह तबारक व तआला कहने से ज्यादा, सुनने से ज्यादा अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। मौजूद सामीन हजरात, जैसे वक्त ज्यादा हो चुका है, एक बात आप भाइयों के सामने कहना चाहता हूँ। बहुत सारे मजामीन थे जिसको हम कवर नहीं कर पाए, इंशाल्लाह कोशिश इस बात की जाएगी आइंदा आने वाले दुरूस में, अगर इसका इशारा भी हमें मिलता है इस मजमून को इंशाल्लाह हम वहाँ पेश करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हमारे काम के अंदर इखलास को पैदा फरमाए, अल्लाह तबारक व ताला रियाकारी से बचाए, अल्लाह उसकी किताब मुकद्दस का अल्लाह हमें हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमें इस तफसीर का, मुख्तसर तफसीर का हक अदा करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।